अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तो इम्तियाज़ है। मैं अभी आपको बोरिंग टूल का बारे में बता रहा हूँ, मैनुअल प्रोग्रामिंग का। अभी आपने देख सकते हैं G76 है, बोरिंग टूल है। इसका पहले मैं ड्रिप ड्रिल और पेग ड्रिल और रीमर के बारे में बताया था। अभी आप देख सकते हैं इधर लेफ़्ट साइड में जो प्रोग्राम है वो बोरिंग बार टूल का, इधर राइट साइड में है, उसका डिस्क्रिप्शन है। आप देख सकते हैं ये पूरा सेम रहेगा, लेकिन और एक बार बता रहा हूँ, T4 का तो टूल सिलेक्शन कर सकते हैं। T1 T2 T3 T4 T5 जो मैगज़ीन में है ना, उसका उस हिसाब से हमें सेलेक्ट कर सकते हैं। M6 टूल चेंज है, ठीक है। इसका इसका ये टूल चेंज होने के बाद भी हमें रेफरेंस भी दे सकता है, G0 G28 X0 Y0, लेकिन हमारी कंपनी में वैसे ही यूज़ कर रहा है, इसलिए मैं आपको वैसे ही दिखा रहा हूँ। G0 का तो रैपिड ट्रांसफ़र है। मैं पहले वीडियो में आपको G कोड और M कोड के बारे में बताया था, आप देख सकते हैं उसमें, और नेट में भी मिलेगा वो ड्राइंग से हिसाब से कैसे यूज़ कर रहा है घर को। G0 है रैपिड ट्रांसफ़र, G54 है वर्क ट्रांसफ़र, G90 है अब्सोल्यूट प्रोग्राम, G91 है इंक्रीमेंटल, G54 है वर्क ऑफसेट है, जो वर्क ऑफसेट हमें सेलेक्ट कर सकते प्रोग्राम में, मिशन में, उसके हिसाब से इधर G54 G55 G56 जो मिशन में वैल्यू रहेगा उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। G48 टूल नोस कंपनसेशन कैंसिल है, जो पे अगले वीडियो में यूज़ करेगा ना, उसको कैंसिलेशन के लिए है। G17 X5 प्लेन सिलेक्शन है, जो 3x है इसलिए X5 प्लेन सेलेक्ट कर लिया। G80 है कैनाड साइकिल कैंसिल, जो कैनाड साइकिल रहेगा ना उसको कैंसिलेशन के लिए। G43 टूल हाइट कंपोजिशन, ये टूल हाइट के लिए यूज़ कर सकते हैं। इधर H1 लिखा था, इधर टूल T4 है, लेकिन इधर T4 ही रहने का है। इधर T1 रहे तो इधर T1, इधर T3 रहे तो इधर T3 रहेगा। टूल हाइट सिलेक्शन के लिए यूज़ करेगा H0 H01 कर को, ये उसका कोड है। जेड एक्सिस 150 में रख लिया है। M03 स्पिंडल क्लॉकवाइज है, और S400 एस का तो स्पिंडल स्पीड, इसका हिसाब से हमें 400 500 600 हमारा मिशन के हिसाब से और प्रोग्राम के हिसाब से ले सकते हैं। और M0 है कूलेंट ऑन। अभी आपने देख सकते हैं इधर बोरिंग का प्रोग्राम है, मेन प्रोग्राम है। G98 रिटर्न टू रेफरेंस पॉइंट को रिटर्न जाएगा। G76 है बोरिंग टूल का कोड है। X0 Y0 यह रेफरेंस पॉइंट है। R2 जो आपने इधर देख सकते हैं, हमें इस जॉब का ऊपर इधर रेफरेंस लिया तो XY सेंटर में लिया था, इससे मेरे को 2 mm ऊपर से स्टार्ट होना है, इसलिए हमें इधर 2 mm से, इधर आप देख सकते हैं इधर 3 mm 4 mm 5 mm भी रख सकते हैं। और इधर Z-20 आप देख सकते हैं मेरे ये ब्लॉक को होल है, इधर पूरा मिल को 20 mm तक जाना है, वैसा 20 mm लिया था। Q.2 ये .2 का तो क्या है, का तो हमें इधर आपने देख सकते हैं बोरिंग टूल है, ये पूरा ऑपरेशन होने के बाद ये बैक को मूव होना है, वो कौन सा डायरेक्शन में का तो Q, P का तो X है, Q का तो Y है, इधर Q का तो Y डायरेक्शन में पूरा ऑपरेशन होने के बाद बैक को आको .2 बैक आको फिर टूल ऊपर जाना है, इसलिए इधर .2 दिया। .3 भी दे सकते हैं, .5 भी दे सकते हैं, हाँ वो होल का हिसाब से। और P10 है, P100 है, P100 है ड्वेल टाइम है, इधर जो प्रोग्राम है ड्वेल टाइम। F15 फीड है हमारा प्रोग्राम हिसाब से, आप देख सकते हैं। G80 कैनाड साइकिल कैंसिल है। M05 स्पिंडल स्टॉप, जो स्पिंडल इधर ऑन करा था ना उसको स्टॉप के लिए इधर यूज़ कर सकते हैं। इधर कूलेंट ऑन करा था, इधर कूलेंट ऑफ है। M09 G0 G91 G28 G0 का तो रैपिड ट्रांसफ़र है। G91 इंक्रीमेंटल फंक्शन है। G28 रिटर्न टू रेफरेंस पॉइंट, ये पूरा सेम रहेगा, जो प्रोग्राम्स है ना वो पूरा सेम रहेगा। डीप ड्रिल, पेग ड्रिलिंग और रीमिंग पूरा को सेम रहेगा, इधर से इधर तक, ये खाली ये चेंज हो जाएगा।
ठीक है। अभी मैं ये पूरा बताया ना आपका फानुक सीरीज़ में। मैं जो दुबई में काम कर रहा था वो तोशिबा का कंपनी का है, तनिष्क कंट्रोल का है। उसमें हमें यूज़ कर रहा है G98 है, G98 है, रिटर्न टू रेफरेंस पॉइंट। उसमें वो मिशन में है G88 कोड लिएगा बोरिंग टूल के लिए। और एक्स वाई रेफरेंस, जो रेफरेंस इधर दे सकते हैं एक्स वाई रेफरेंस। और R2 है इधर, जो आपको ऊपर से 2 mm से स्टार्ट होना है। जो रेफरेंस हमें इधर Z0 लिएगा उससे 2 mm से स्टार्ट होने के लिए। और इधर इधर है I.1 J0, जो स्पिंडल ओरिएंटेशन। इसमें इधर आपने देख सकते हैं, इधर IJK रहेगा वो मिशन में। I का तो X है, J का तो Y है। लेकिन इधर मैं क्यों 0.1 X में रखेगा, तो हमें स्पिंडल ओरिएंटेशन करेगा ना, स्पिंडल ओरिएंटेशन करने के बाद ये टिप्पा है ना X डायरेक्शन में आएगा। ये पूरा होल होने के बाद मेरे को X डायरेक्शन में 0.1 पीछे जाने के लिए इधर यूज़ कर रहा था। लेकिन Y डायरेक्शन में वो टूल है तो इधर J में 0.1 दे सकते हैं, वो पीछे का को फिर जाता है। लेकिन हमारे कंपनी में फानुक कंट्रोल का है, उसमें वैसा ही दे रहा है। अभी जो कंपनी में मैं काम कर रहा हूँ इंडिया में, वो वैसा ही दे रहा है। लेकिन दुबई में ये प्रूव्ड है, मैंने करा था मिशन के ऊपर, वैसा आएगा आपको। थैंक यू फ्रेंड्स, आपको कुछ डाउट्स आए तो मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट सकते हैं। थैंक यू।